ये साइंस पीना का मेट्रो स्टेशन और उसके साथ ये स्टॉल लगे हुए हैं। ज़्यादातर ख़वातीन ही हैं। बीस रील्स की ये शर्टें हैं। यह है साइंस पीना का इलाका। मामे इश्तियाक सभी मेज़ों पर ताश खेली जा रही है। कल्चर है यहाँ का। जगह बनी हुई है, कबूतर फिर रहे हैं और इर्द गिर्द लोग बैठे ताश खेल रहे हैं। साइंस पीना के इलाके में आया फिरता हूँ मैं। अपने इलाके से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर रियो डी जेनेरो ब्राज़ील में ये साइंस पीना का स्क्वायर है और यहाँ मैं मस्जिद अल नूर की तलाश में आया हूँ। यहाँ से मस्जिद अल नूर तकरीबन 800 मीटर दूर है, तो वो अब मैंने पैदल जाना है 800 मीटर। तो ये इस इलाके का माहौल है। इस तरफ है मस्जिद नूर। ये साइंस पीना स्क्वायर है।